इसको अनबॉक्सिंग करेंगे। ठीक है, ये स्लिप ऑन है। गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल राइड विथ रातुल। सो आज मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ क्योंकि ये देखो जो चीज़ है जिससे मैं पूरा बूम बूम होगा पूरा मोहल्ला में, वही लेके बैठा हूँ इधर पे, क्योंकि अभी जाऊँगा ये लेके वॉशिंग के पास, फिर इंस्टॉल होगा, फिर देखते हैं कैसे आवाज़ करता है। ठीक है, सिर्फ स्लिप ऑन है ये। तो गाइस ये रहा एग्जॉस्ट, इसका हम चेक करते हैं। ये कुछ एक्सेसरीज है, कार्बन फाइबर वो कवर होता है जो निकलेगा, वो मेन चीज। टेक्सचर बहुत ही बढ़िया, मतलब बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा देखने में, मतलब कुछ अलग ही लग रहा है। तो चलते हैं वॉशिंग का गैरेज में, इसको इंस्टॉल करते हैं, फिर देखेंगे कितना बूम बम करता है। तो गाइस गॉजिला को लेके जाने वाला हूँ अभी, तो पैड ऑफ स्टैंड उठाते हैं, लेके जाते हैं और मिलते हैं मोटो ब्लॉगिंग सेटअप में। तो गाइस अभी हम लोग निकलने वाले हैं इधर से, तो स्टार्ट करते हैं मेरा गॉजिला। मतलब बहुत दिनों बाद निकाल रहा हूँ तो थोड़ा वार्म अप होने देते हैं। ये देखो, तो ये चेंज होगा आज, आवाज़ तो सुना, तो ये चेंज होगा आज, फिर देखेंगे कि आवाज़ कैसा होता है। ठीक है, तो अभी मतलब अभी हम लोग जा रहे हैं वॉशिंग दा के गैरेज में। वो देखो हम लोग का हीरो दा अपना जिक्सी लेके खड़ा है, तो सभी जाएंगे एक साथ उधर पे। तो मिलते हैं वॉशिंग दा के गैरेज में, और हम लोग अभी निकलते हैं इधर से। तो मतलब इतना स्मूथ लगता है ना स्टॉक बाइक चला के, मतलब मज़ा ही अलग है स्टॉक बाइक का। तो अभी हम लोग जा रहे हैं वॉसिमदा के पास। मतलब वॉसिमदा सबको जानते हैं, मालदा का, जो बहुत ही बढ़िया सर्विस करता है बाइक, तो उसके पास ही जाते हैं, उसको पता है सुपर बाइक के बारे में। तो हम लोग नहीं चाहते कि वो नॉर्मल गैरेज में हम लोग करें, तो क्योंकि जिसको एक्सपीरियंस है ये सब चेंज करके, तो उसके पास ही लेके जाता हूँ। मेरे पीछे हीरो दा अपना जिक्सी लेके आ रहा है।
देखो गाइस मेरा गौरजिला, हम लोग पहुँच चुके हैं वसीम दा का गैरेज में, मतलब वसीम का गैरेज में। ये देखो मेरा बाइक और उसका एग्जॉस्ट चेंज होगा। तो रुको वसीम से मिलाते हैं। ये है वसीम, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा पूरा डिटेल्स इसका, गैरेज कहाँ पे है, लोकेशन के साथ, और नंबर भी डाल दूँगा। तो हम लोग सब कोई जो भी सुपर बाइक हो सब इधर ही लेके आता है, मतलब सुपर बाइक सिर्फ नहीं, जो भी बाइक हो, कोई भी काम होने से मतलब सब आता है इसको, तो इधर पे लेके आता हूँ। हम लोग इधर ही सर्विसिंग करवाते हैं, मतलब कुछ भी छोटा प्रॉब्लम हो या बड़ा प्रॉब्लम हो, मतलब इधर ही लेके आते हैं। तो बहुत जन भाई लोग पहचानते होंगे इसको। तो चलो दिखाते हैं एग्जॉस्ट कैसे चेंज होता है। तो अभी स्टार्ट करते हैं और देखते हैं स्टॉक एग्जॉस्ट का साउंड। तो ये देखो स्टॉक एग्जॉस्ट और इसका नोट। Fly by them like choppers, better took those risks. Cool, but in my fists we fire starters. One out of a million will reach those heights. Always been a feeling that I won't deny. Not work, never could toss. Look in my eyes, I'm on the rocks, rise. A couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion. तो गाइस लग चुका है और देखेंगे अभी इसका साउंड, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। गाइस थोड़ा सा साउंड सुन लेते हैं कैसा आवाज़ आ रहा है, मतलब बहुत ही एक्साइटेड था सुनने के बाद। क्या साउंड है भाई, अलग ही मजा आ गया है। A few inches later. तो हम लोग अभी बाद में पहुंच चुके हैं। ऊपर में बाइक सब रखा हुआ है, इधर पे हम लोग आते हैं, थोड़ा बैठते हैं सब कुछ। ये लोग अपना ड्रोन रेडी करे, उसका ड्रोन शॉट है और सबको इधर है। थोड़ा सा मतलब चाय वाय पियेंगे फिर घर जाएंगे। सो होप यू हैव लाइक माई वीडियो एंड डू सब्सक्राइब माई चैनल राइड विथ रातू, और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।